गिलहरी ने भी खिड़की से झांकने की कोशिश की और कहा, अरे यहाँ कौन सो रहा है जो इतने जोर जोर से खर्राटे ले रहा है। तितली ने भी खिड़की के अंदर झांकने की कोशिश की। अरे ये कौन सो रहा है जो जोर जोर से खर्राटे ले रहा है। सभी कान बंद कर लिए। सभी ने खर्राटे की आवाज सुनकर अपने कान बंद कर लिए। सभी जानना चाह रहे थे कि कमरे के अंदर कौन सो रहा है। सभी जानना चाह रहे थे कि कमरे के अंदर कौन सो रहा है। बंदर बोला, मैं इसे खोल सकता हूँ। तो बैल ने कहा, हम भी खोलेंगे। और बंदर ने पूंछ संभाली और बोला, जोर लगा के। बंदर ने अपनी पूरी जान लगाकर कुंडी खोली। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया और फिर बोला, वाह, अरे यहाँ कौन सो रहा है। अब भी खर्राटे नहीं रुक रहे। किताबें, मोटी किताब, पतली किताब, पुराने किताब, नए किताब, तरह तरह की किताब। पर यूं क्यों सोती है किताब। कोई पढ़ नहीं रहा था इसे, इसलिए ये किताबें सो गई और जोर जोर से खर्राटे भरने लगी। गिलहरी ने कहा, मैं भी किताब पढ़ूंगी। मैं भी किताब पढ़ूंगी। तितली ने कहा, मैं भी किताब पढ़ूंगी। हाँ, गिलहरी ने कहा,